1 चम्मच शहद, हनी, 1 छोटी सी दालचीनी, 5 लौंग, 5 काला मिरी, ब्लैक पेपर, सेंधा नमक या रॉक सॉल्ट थोड़ा सा। अभी हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे। मीडियम आंच पर अच्छे से इसे भूनिए। अब हम इसे इसकी मदद से, हमनदस्ते की मदद से उसको बारीक कर सकते हैं, या आपको चाहे तो आप मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हो। तो ऐसे क्रश कर लो। अब हम इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएंगे और थोड़ा सा रॉक सॉल्ट। मैंने एक छोटी सी प्याली में निकाल दी हूँ। अब हम इसमें 1 टेबल स्पून शहद, हनी, थोड़ा सा रॉक सॉल्ट मिक्स इट। ये हो गया मिक्स। ये मैं अपने बच्ची के लिए बना रही हूँ, और अगर आपको बड़ों के लिए बनाना है तो इसमें से थोड़ी टर्मरिक, थोड़ी सी हल्दी भी डाल सकते हो। मैं अपनी बच्ची को दे रही हूँ, इसमें सिर्फ थोड़ी सी ओरिजिनल टर्मरिक है, ओरिजिनल हल्दी है ये। अगर बड़ों के लिए बना रहे हो तो इसमें ½ टीस्पून हल्दी डालिए, लेकिन ओरिजिनल होना चाहिए हल्दी। ओके, मैं अपनी छोटी बच्ची के लिए बना रही हूँ, इसलिए इसमें सिर्फ थोड़ी सी 1 पिंच हल्दी डाली हूँ। ये ओरिजिनल हल्दी है गाइस। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ, ये ओरिजिनल हल्दी है और ये जो है वो मार्केट वाली हल्दी है। तो ये डिफरेंस है ओरिजिनल में और मार्केट वाले में। ये मार्केट वाली हल्दी है और ये ओरिजिनल है। आप इन दोनों का कलर देख सकते हो, कलर डिफरेंस ही समझ में आएगा कि कौन सी हल्दी ओरिजिनल है। तो ये ओरिजिनल हल्दी है और ये मार्केट वाली हल्दी है। ओके, तो मैंने ओरिजिनल हल्दी लिया है। अभी रेडी हो चुका है। हमने इसमें क्या डाला है, ब्लैक पेपर, थोड़ी सी दालचीनी और लौंग, 5 लौंग, 5 ब्लैक पेपर, थोड़ी सी दालचीनी। अगर आपको चाहिए है तो इसमें आप अजवाइन भी डाल सकते हो, थोड़ा सा ½ टीस्पून। भूनते समय इसमें अजवाइन भी ऐड कर सकते हो आप। मैं अपनी छोटी बच्ची के लिए बनाई, इसीलिए मैंने क्वांटिटी बहुत कम ली हूँ। अगर बड़े बना रहे हैं तो क्वांटिटी ज़्यादा लो। ये मैंने 2 टाइम के लिए बनाई हूँ। छोटे बच्चों के लिए देना है तो आपको इस चाटन को इतना ही देना है, और इसमें आप अजवाइन भी ऐड कर सकते हो, और फिर इसको भी आप मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हो। बड़ों बच्चों सबके लिए अच्छा है। सर्दी, जुकाम, खांसी सबके लिए ये बेस्ट नुस्खा है। प्लीज़ आप इसे एक बार ट्राई करना जब भी आपको खांसी या सर्दी हो। बड़े बच्चों दोनों के लिए भी, बच्चों के लिए 1 टेबल स्पून और बड़ों के लिए 1 टेबल स्पून, और बच्चों के लिए बस थोड़ा इतना सा ही उसे उसके ज़बान पर रख देना। शहद है, इसमें थोड़ा मिठास रहेंगी तो बच्चे आराम से खा सकते हैं। टर्मरिक थोड़ी सी ही मिलाना, हल्दी थोड़ी सी मिलाना। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो और बड़ों के लिए बना रहे हो तो आप 1 टीस्पून मिला सकते हो, हल्दी डाल सकते हो, इसमें मिक्स कर सकते हो। और उसे कैसे लेना है, खाना खाने से आधा घंटा पहले लो, उसके बाद पानी वगैरह कुछ मत पीना। इसे आधा घंटा लेने के बाद कुछ खाना पीना मत, आधा घंटे तक। ओके, और रात में एक बार दिन में लेना, एक बार रात में लेना। रात में भी सेम ऐसे ही आधा घंटा खाने से पहले लेना, या कुछ भी आधा घंटे के बाद कुछ खाना पीना मत, इवन पानी तक मत पीना इसके बाद।
तो इसका असर जल्दी करेगा। सर्दियाँ अभी आ रही है, ठंडी है, तो आप इसका इस्तेमाल आराम से कर सकते हो। एंड प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब प्लीज़। जैसा कि मैंने बताया, मैंने अपनी बच्ची के लिए बनाया है, 3 साल की बच्ची के लिए। तो अभी मैं उसे खिला रही हूँ, आप लाइव देख सकते हो। उसको सर्दी और खांसी है थोड़ी, तो मैं उसको खिला रही हूँ। वेरी गुड गर्ल, यम्मी माँ। नो गुड गर्ल, हाँ वेरी गुड गर्ल।